खुशी हमें कभी कभी शोर से नहीं, खामोशी से भी मिलती है। आज का ये पूरा दिन सिर्फ मेरे लिए है। हर सुबह एक नया मौका है, पीछे की थकान को छोड़ने का और आगे की जिंदगी में कुछ नया करने का। अब वो गए ऑफिस तो मुझे आज करना है कुछ स्टिचिंग का काम, क्योंकि अभी कुछ कुछ फंक्शन आने वाले हैं, घर में पूजा वूजा पड़ने वाली है। तो सोच रही हूँ कि क्यों नहीं ब्लाउज वगैरह तैयार कर लिया जाए। तो आज उसको बनाएंगे, उससे पहले बहुत सारा काम है, उसको भी करना है। मैं धीरे चल रही हूँ पर शायद सही दिशा में चल रही हूँ। हर चीज जल्दी पाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि सक्सेस हमेशा समय मांगती है। हर सवाल का जवाब मुझे अभी नहीं चाहिए, कुछ चीजें फ्यूचर पर भी छोड़ देनी चाहिए। आप जब घर में अकेले होते हो तो आपको क्या करना पसंद है? आप बुक पढ़ते हो या कुछ नया बनाते हो या किसी बारे में सोचते हो? मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। आजकल मुझे बुक का चस्का लगा है तो मैंने एक बुक पढ़नी शुरू करी है। आप बैगन की सब्जी को कैसे बनाते हो? मुझे कमेंट करके बताना। आजकल मैंने नया तरीका सीखा है कि बैगन को स्प्लिट कर दो और उसमें ढेर सारे मसाले डालकर कलौंजी के जैसे खा लो। ये दाल, चावल, रोटी, सब्जी, पराठे, पूरी किसी के भी साथ खा सकते हो। आज के खाने में है बैगन की कलौंजी, दाल, चावल, रोटी। बैगन की कलौंजी, दाल, चावल, रोटी, सलाद, घी, अचार। शाम होती नहीं है कि सबसे पहला सवाल कि खाने में क्या बनाना है। तो आज मैं खाने में वापस से वही मसाला आलू भिंडी बनाने जा रही हूँ, पर आज दूसरे तरीके से। अब उसे बात करने के चक्कर में आज मैंने भिंडी की सब्जी ही जला दी। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती हो तो वीडियो को लाइक करना, अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ ज़रूर शेयर करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना।